तो मैं आया हूँ रेलवे स्टेशन दोस्त लोग को छोड़ने, जो कि मेरे को मिलने आया था। तो हम लोग जैसे ही गए तो ट्रेन तो नहीं आया था, तो सोचे कुछ वीडियो ही बना लें। तो जैसे वीडियो बना रहे थे तो मेरे को वीडियो बहुत पसंद आया इन लोग का, तो मैंने इनको सब प्रेम भेंट में दिया जूता। तो फिर आज तो दिन कुछ अच्छा ही हो रहा था, तो सोचे एक आध वीडियो ही बना लेते हैं। फिर हम थक गए थे तो पानी पिए, जैसे ही पानी पी रहे थे इन लोग का ट्रेन आ गया। फिर इन लोग का जाने का टाइम हो गया तो इन लोग चले गए। तो फिर बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।